आ गया है 2 स्पीकर्स पोर्टेबल। ये है ट्रीबीट का एक साउंड प्लस 2। ये है JBL एसेंशियल 2। आज दोनों का कंपैरिजन करेंगे, देखते हैं कौन अच्छा परफॉर्मेंस देता है। तो इसका सिंगल अनबॉक्सिंग देखना चाहते हो तो हमारा चैनल में देख लेना। इसका पहले भी एक अनबॉक्सिंग वीडियो मैंने भेजा है, इसका भी अनबॉक्सिंग वीडियो में भेजा है, इसको भी देख लेना। हम ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे, इसमें आज दोनों को खोल के बजाएंगे, देखते हैं कौन कितना परफॉर्मेंस देता है अच्छा। चलो खोल लेते हैं दोनों को। दोनों आ गया मेरे पास। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. तो व्यूअर्स देख ही सकते हो ये दोनों स्पीकर कितना अच्छा साउंड करती है। दोनों का बेस क्वालिटी बहुत ही अच्छा है, दोनों में डीप बेस फील होती है। इसका थोड़ा सा साउंड ज़्यादा है, इसमें 30 वाट का ड्राइवर दिया है, इसमें 20 वाट। इसमें दोनों पैसिव रेडिएटर है, इसमें भी दोनों पैसिव रेडिएटर है बेस के लिए। दोनों ही आप ले सकती हो। मुझे तो पर्सनली मुझे JBL थोड़ा सा बेटर फील हुआ, बिकॉज इसका जो टोन है ना, ये जो डीप बेस है वो बहुत ही अच्छा काम करती है। इसका भी अच्छा है, इसका एक बेस ऑन करके ये बहुत ही अच्छा फील देता है बेस का। साउंड के मामले में ये अंदर JBL अच्छा परफॉर्मेंस देता है। ट्रीबीट थोड़ा सा साउंड के मामले में 100% वॉल्यूम पे ये थोड़ा सा डिस्टॉर्शन फील करती है। JBL कुछ भी नहीं करती है, बहुत अच्छा बेस देती है ये। अपर बेस, लोअर बेस, मिड बेस, सब कुछ। ये भी लोअर बेस में अच्छा है, पर अपर बेस में ये थोड़ा सा कमज़ोर हो जाती है। इसका वॉल्यूम लेवल थोड़ा सा हाई हो जाती है, इसलिए। तो आप दोनों ही ले सकती है, कोई बात नहीं।